यह जानकारी इंटरनेट से ली गई है और केवल जानकारी पर्पस से वीडियो बनाई गई है। बिना डॉक्टर की सलाह लिए केवल वीडियो देखकर सेल्फ मेडिकेशन न करें। दोस्तों, दवा दारू चैनल पर एक बार आपका फिर स्वागत है। दोस्तों, खांसी के सिरप की सीरीज़ में आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं गीली खांसी यानी बलगमी खांसी, जिसको अंग्रेज़ी में प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं। प्रोडक्टिव कफ के सिरप कफरॉक्स 80 सिरप के बारे में। दोस्तों, यह एक जेनेरिक सिरप है जिसको मैक्सकेम हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड द्वारा तैयार किया जाता है, जिसका फार्मूला है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड गुआफिनेसिन टर्बुटालिन सल्फेट एंड मेंथॉल। इस फार्मूले के कई अनब्रांडेड सिरप भी मार्केट में मिलते हैं, जिसमें प्रमुख सिरप है ब्रोजीट, एम्ब्रोलाइट एस इत्यादि। दोस्तों, हम इस सिरप या किसी भी पार्टिकुलर सिरप को रेकमेंड नहीं करते हैं, हम सिर्फ इसके फार्मूले की बात कर रहे हैं। दोस्तों, इस फार्मूले का यूज़ डॉक्टरों द्वारा गीली खांसी, स्मोकर की खांसी, सांस लेने में तंगी, सीने में घरघराहट, सीटी बजना, सीओपीडी एवं सीने में जमा बलगम को बाहर निकालने में किया जाता है। डोज एवं ड्यूरेशन एवं इसके साथ अन्य दवाइयों का सिलेक्शन डॉक्टरों द्वारा तय किया जाता है। खुद से इसका या किसी भी अन्य दवा का यूज़ ना करें। यह वीडियो सिर्फ जानकारी पर्पस से है, ताकि आप अपनी दवाइयों को पहचान सकें। इसका प्राइस है मार्केट में 98 रुपये यानी 98 रुपीज़। यह आपको अपने करीबी मेडिकल स्टोर पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती हो तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें, ताकि और लोग भी इस वीडियो से फ़ायदा ले सकें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।